Good morning friends, this is Inkesh and you are watching Study Motion on YouTube. Friends, today we are learn about the phonic sound of alphabet. अल्फाबेट में ए बी सी के क्या साउंड होते हैं, क्या क्या साउंड करता है, आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आते हैं ए के साउंड पे। ए क्या साउंड प्रोड्यूस करता है? फ्रेंड्स, ए हर जगह अलग अलग साउंड प्रोड्यूस करता है। तो कितना साउंड प्रोड्यूस करता है, कितने साउंड करता है? फ्रेंड्स, ए ओ का भी साउंड प्रोड्यूस करता है, आ भी करता है, ए ओ भी कहीं हो जाता है तो कहीं अ होता है, कहीं ए होता है तो कहीं ए होता है। फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम बात करें अ के बारे में कि अ कब आता है, तो फ्रेंड्स एक रूल है कि जब भी किसी सेंटेंस में ए अकेला आता हो तो वह ए ओ का साउंड प्रोड्यूस करता है। फ्रेंड्स, यहां आप देखेंगे सी इज अ ब्यूटीफुल गर्ल, सी इज अ ब्यूटीफुल गर्ल, यहां ए आप देख रहे होंगे ए अकेला आ रहा है, तो फ्रेंड्स यहां ए ओ का साउंड प्रोड्यूस करेगा। यहां क्या करेगा जी? ओ का साउंड प्रोड्यूस करेगा। यहां लिखा हुआ है जब भी ए किसी वाक्य में अकेले आता हो तो उसका साउंड, उसका उच्चारण हमेशा ओ होता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम दूसरे एग्जांपल पे आए तो दूसरा एग्जांपल है ए मैन इज स्टैंडिंग देयर। यहां मैंने ए एक साउंड किया। फ्रेंड्स, ये मैंने बताने के लिए किया, लेकिन यहां ए अकेले आ रहा है तो वह ओ का साउंड प्रोड्यूस करेगा, ओ साउंड उच्चारण होगा। तो फ्रेंड्स, इसे कैसे पढ़ेंगे? इसे हम पढ़ेंगे अ मैन इज स्टैंडिंग देयर। क्या पढ़ेंगे जी? अ मैन इज स्टैंडिंग देयर। फ्रेंड्स, अगर हम इसके दूसरे रूल पे आए कि वर्ड्स में ए क्या प्रोड्यूस करता है, ओ कहां प्रोड्यूस करता है, ओ कहां उच्चारण करते हैं, तो फ्रेंड्स जब किसी शब्द के अंत में, जब किसी वर्ड के अंत में लास्ट में क्या लगा रहे, ए एन लगा हो, ए एल हो, ए एन टी हो या ए आर हो, तो वहां ए का जो साउंड होगा, ए का जो उच्चारण होगा वह होगा ओ का। वहां ए को उच्चारण किस तरह से करेंगे जी? ओ बोलेंगे। फ्रेंड्स, अगर हम एग्जांपल के तौर पे लें तो पिलर, पिलर, यहां ए आर आ रहा है लास्ट में, तो यहां ए का साउंड क्या हो रहा है जी? ओ हो रहा है। यहां रेगुलर, यहां भी ए आर आ रहा है तो ए का साउंड यहां भी ओ कर रहा है। फ्रेंड्स, अगर बात करें टर्बन की तो टर्बन में लास्ट में ए एन आ रहा है, ए एन आ रहा है, तो यहां भी ए किस चीज की साउंड कर रही है जी? ओ की साउंड कर रही है। फ्रेंड्स, अगर बात करें असिस्टेंट की तो यहां भी ए एन टी आ रहा है और ओ का साउंड कर रहा है। फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट एग्जांपल है नॉर्मल, इंटरवल, अर्बन, सब में क्या है जी? यहाँ ए एल आ रहा है, ए एल आ रहा है, ए एन आ रहा है, इन सब में भी ए किस चीज का साउंड कर रहा है जी? ए साउंड कर रहा है ओ का। किस चीज का कर रहा है फ्रेंड्स? ओ का साउंड। तो हम लोग याद कर रखेंगे, याद क्या, अगर हम लोग प्रैक्टिस के तौर पे लें तो यह हमें याद हो जाएगा। अगर किसी सेंटेंस में ए अकेला आता है तो उस समय ए ओ का साउंड करेगा। किसी भी शब्द के, किसी भी वर्ड के अंत में अगर ए एन, ए एल, ए एन टी और ए आर आता है तो वहां पे ए किस चीज का साउंड करेगा? ओ का साउंड करेगा। अगर बात करें दूसरे रूल की तो दूसरा रूल कहता है अगर किसी शब्द में ए के बाद आर आता है तो ए का उच्चारण क्या होगा जी? अ होता है। ए के बाद क्या आए? आर आए। किसी भी वर्ड में अगर ए के बाद आर आता है तो वहां ए का उच्चारण क्या होगा जी? ए का उच्चारण होगा आपको आ। क्या होगा? आ होगा। अगर हम देखें तो कार, कार में लास्ट में ए आर आ रहा है ए के बाद, तो यहाँ ए का उच्चारण क्या आ रहा है जी? कार, आ रहा है ना? आ का उच्चारण कर रहा है ए। यहाँ है फार, आ का उच्चारण कर रहा है जार, आ का उच्चारण कर रहा है चार्ट, आ का उच्चारण कर रहा है पार्ट, आ का उच्चारण कर रहा है। फ्रेंड्स, अगर ए के बाद आर आ रहा है तो किस चीज का साउंड कर रहा है? आ का साउंड कर रहा है। कौन? ए। फ्रेंड्स, अब आते हैं और अगर ए के बाद आर ई आए, ए के बाद क्या आए जी? आर ई आए, तो वह ए ओ का साउंड करता है। फ्रेंड्स, मैंने बताया था ए ओ का भी साउंड करता है ए, तो उस समय ए किस चीज का साउंड करेगा? ए ओ का साउंड करेगा। फ्रेंड्स, अगर एग्जांपल पे देखें तो एग्जांपल है के अर, यहां क्या होता है? के अर, क्या होता है जी? ए ओ का साउंड आया, केयर, केयर, है ना?
अब यहाँ हेयर ए ओ का साउंड आ रहा है, शेयर ए ओ साउंड आ रहा है, स्केयर देयर है ना ए ओ का साउंड आ रहा है। फ्रेंड्स अगर ए के जस्ट बाद आर आता है किसी वर्ड में तो क्या चा साउंड करेगा, तभी आ का साउंड करेगा। लेकिन अगर ए के बाद आर ई आता है तो किस चीज का साउंड करेगा जी, ए ओ का साउंड करेगा। किस चीज का साउंड करेगा, ए ओ का साउंड करेगा। नेक्स्ट रूल कहता है कि अगर शब्द ए एल से शुरू हो, किस चीज से शुरू हो जी, ए एल से शुरू हो या ए डबल एल से समाप्त हो। अगर किसी शब्द के स्टार्ट में ए एल आता है या उसके लास्ट में या किसी वर्ड के लास्ट में ए डबल एल आता है तो वहां ए किस चीज का साउंड करेगा जी, ए का उच्चारण होगा ओ। क्या होगा जी, ओ वाला उच्चारण होगा। अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे लें तो एग्जाम्पल में हम देखते हैं यहां ऑल्सो में ए एल से शुरू हो रहा है वर्ड, तो ऑल्सो इसको क्या पढ़ते हैं जी, ऑल्सो। आल्सो नहीं पढ़ते, ऑल्सो पढ़ते हैं। क्या, ऑलमोस्ट, अलर्ट, ऑलरेडी है ना। अगर यहां ए डबल एल से लास्ट की बात करें तो यहां हो रहा है बी ए डबल एल, ए डबल एल से लास्ट हो रहा है तो इसे हम क्या पढ़ते हैं जी, बॉल। बाल पढ़ते हैं हम लोग, नहीं पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं जी, बॉल, वॉल, टॉल, स्मॉल है ना। ऑल ओ का साउंड होता है। कब साउंड होगा जी, अगर कोई वर्ड किससे शुरू हो, ए एल से शुरू हो या अगर कोई वर्ड ए डबल एल से लास्ट हो रहा हो तो वह वहां ए किस चीज की ध्वनि देगी, उच्चारण किस चीज का होगा, इस ए का उच्चारण होगा ओ का। किस चीज का जी, ओ। फ्रेंड्स कुछ और रूल है तो रूल को देखते हैं। अगर दो कॉन्सोनेंट के बीच ए आए तो ए का साउंड जो है वह ए हो जाता है, ए वाला ए है ना, ए हो जाता है। किसके बीच जी, जब दो कॉन्सोनेंट के बीच आता है ए तो ए का उच्चारण क्या हो जाता है, ए हो जाता है। लेकिन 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 ए के बाद वाई डब्ल्यू आर एस ना आए, यह एक्सेप्शन में चला जाता है ना। इसका साउंड कहीं पे कुछ भी करता है ना, इसलिए ए के बाद वाई डब्ल्यू आर एस ना आए। तो फ्रेंड्स अगर एग्जाम्पल के तौर पे लें तो एग्जाम्पल कहता है रेट, तो रेट को कैसे पढ़ते हैं, रेट है ना, एट है ना, मैड, मेट, बैग, मैन, हैट। हेट बोलते हैं जी, नहीं बोलते हैं, हैट बोलते हैं, हैट। कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट बोलते हैं, नहीं बोलते हैं कॉन्सोनेंट है ना, परमानेंट है ना, एंट ए का साउंड आता है ना, ए का साउंड आता है। फ्रेंड्स अब दूसरे रूल पे आए तो कहता है और अगर दो कॉन्सोनेंट के बीच, यहां भी दो कॉन्सोनेंट वाली बात हो रही है, दो कॉन्सोनेंट के बीच ए आए लेकिन ए के बाद दूसरे कॉन्सोनेंट के बाद ई आ जाए। दो कॉन्सोनेंट के बीच ए आए ठीक है, लेकिन दूसरा वाला जो कॉन्सोनेंट होगा वर्ड का, उस कॉन्सोनेंट के तुरंत बाद अगर ई आ जाता है तो उस ए का साउंड क्या होगा जी, ए का उच्चारण जो होगा वह ए होगा, ए सिंपल ए से पहले वाला ए है ना, ए होगा। फ्रेंड्स अगर एग्जांपल लें तो एग्जांपल है एम ए एल ई, एम और एल दोनों कॉन्सोनेंट है, दोनों के बीच में ए साहब बैठे हुए हैं और एल के बाद ई आ रहा है तो क्या साउंड कर रहा है, ए, मेल, एल, एल है ना, ए का साउंड कर रहा है, स्केल ए का साउंड कर रहा है, गेट ए का साउंड कर रहा है, लेट ए का साउंड कर रहा है। फ्रेंड्स ये थे ए के कुछ साउंड जो उच्चारण करता है ए कहीं कहीं, लेकिन कुछ और भी साउंड है। ये तो अप्रोक्सीमेटली वाला आपका कुछ रूल था जो हर जगह तो फॉलो नहीं होता है, लेकिन कुछ ऐसा भी वर्ड है जिसे आपको पढ़ते पढ़ते ही याद करना होगा, उसका उच्चारण करते करते ही आपको याद करना होगा। लेकिन बेसिक कुछ रूल था जिसे मैंने आपको बताया। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें।